यहाँ क्या हो रहा है चलो बताता हूँ पूरी कहानी। और ये भैया निकल जाते हैं ब्यावरा की तरफ, क्योंकि मुझे वहाँ जाकर मेरे हेलीकॉप्टर की सर्विसिंग करवानी थी। पहुंचकर देखता हूँ कि ये भैया तो पहले से ही सर्विसिंग कर रहे थे। निकल जाता हूँ शोरूम पे जहाँ से हमें हेलीकॉप्टर का ऑयल लाना था। फाइनली मैं हेलीकॉप्टर का ऑयल लेके आ जाता हूँ, लेकिन इसका तो टोटल 75 लीटर ऑयल आया, जो की 30,000 का है। यहाँ पर ऑयल रखकर मैं निकल जाता हूँ स्कूल के लिए, जहाँ से मुझे मेरे मामा के लड़कों को लाना था। मैं उनके स्कूल पहुंचकर उनको ले आता हूँ, दोनों को मामा की दुकान पर छोड़ के आ जाता हूँ। मैं वापिस से मेरे हेलीकॉप्टर के पास आ जाता हूँ। आकर देखता हूँ कि उसकी सर्विसिंग तो अभी भी चल रही थी। जैसे डीजल कूदते वैसे तो ये ऑयल कूद रहे। पहली सर्विसिंग पूरी हो जाती है, मैं हेलीकॉप्टर को वहीं छोड़ के निकल आता हूँ घर की तरफ। बोलिए जय श्री राम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।